नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश कुमार तोमर, विलेज मुंडाली, डिस्ट्रिक्ट मेरठ, उत्तर प्रदेश से स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube चैनल कैमूर एंड उमंग पिगरी फार्मिंग में। दोस्तों, अपने वीडियो क्रम में आज हम एक गंभीर विषय के बारे में आप लोगों को जानकारी देंगे। जैसा कि सुनने में आ रहा है, आजकल फार्मरों के फार्मों पे नवजात बच्चे जन्म ले रहे हैं और सर्दी के कारण काफ़ी संख्या में मर रहे हैं। और बड़े जानवरों में भी देखा जा रहा है कि सर्दी के कारण खांसी, जुकाम, बुखार ये बहुत अधिक मात्रा में हो रहा है। इन सब से हम बचाने के लिए, सर्दी से बचाने के लिए हम कुछ उपाय बताएंगे आपको, जिससे आप अपने फार्म पे पैदा होने वाले बच्चों को भी बचा सकते हैं और अपने फार्म के जो जानवर हैं उनको भी बीमार होने से बचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं। एक तो सबसे पहले हवा हम रोकने का प्रबंध करेंगे। जो ठंडी हवा चलती है वो सीधे हमारे जानवरों पे ना लगे, तो उससे बचाव करेंगे। दूसरा, नीचे आजकल फर्श बहुत ठंडा हो जाता है और फर्श पे बेडिंग ज़रूर बिछाएं। तो बेडिंग 2-3 चीज़ों से कर सकते हैं। धान का पुआल, गन्ने की कुराली, लकड़ी का बरूदा, धान की भुस्सी और भूसा। अगर नीचे बिछाने से तो नीचे की जो फर्श की ठंडक है वो उससे हम जानवरों को बचा सकते हैं। और जब हम हवा रोक देंगे तो बाहर की ठंड से बचा सकते हैं, टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा। जबकि दोस्तों, जो हमारा बड़ा एनिमल है इसको 20 से 25 डिग्री का टेम्परेचर अच्छा सूट करता है, लेकिन उससे नीचे इसको दिक्कत आती है, उससे ऊपर भी दिक्कत आती है। तो दोनों ही टेम्परेचरों में हम इनको बचाना चाहिए। तो इसलिए अभी तो सर्दी है तो टेम्परेचर नीचे जा रहा है, तो हम इसको अधिक ठंड से ही बचाएंगे। और मेरे फार्मर भाइयों, जैसा कि आप लोगों के यहाँ पर नवजात बच्चे जन्म ले रहे हैं, आप लोगों को ये पता होना चाहिए, जो नवजात बच्चा है वो बहुत कम एनर्जी के साथ में जन्म लेता है और वो बॉडी की हीट को मेंटेन नहीं कर पाता, जिसको अलग से हीट देने की आवश्यकता होती है और ठंड से बचाने की आवश्यकता होती है। जैसा कि देखा जा रहा है कि नवजात बच्चे जब जन्म लेते हैं तो ज़्यादा कारण जो है सर्दी में मरने का होता है ठंड लगना। अगर हम इनको ठंड से बचा लेंगे तो बहुत हद तक हम इनको जो है मरने से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। सर्दी के मौसम में इनको सर्दी से बचाने के लिए इनके लिए बेडिंग का ज़रूर इस्तेमाल करें। और बेडिंग में आप जो है धान की पुआल, गन्ने की पत्ती या फिर लकड़ी का बुरादा, ये सब इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, आप खुद ही महसूस कर रहे होंगे कि कितने ये रिलैक्सफुल होकर सो रहे हैं बेडिंग के ऊपर और इनको ठंड नहीं लग रही है। तो सर्दी में ठंड से बचाने का प्रबंध ज़रूर करना चाहिए। अगर आप लोगों ने इस तरीके से प्रबंध किया तो ये एनिमल बीमार होने से भी बचेगा और इसकी ग्रोथ रेट भी नहीं घटेगी। दूसरा चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि पूरे शेड को इस तरीके से एयर टाइट करें ताकि कहीं से भी एयर ना लगे। ये आप देख रहे होंगे, ये पूरा ओपन शेड है, लेकिन इसको चारों तरफ से एयर टाइट कर रखा है, तो कहीं से भी इसमें एयर आने की संभावना नहीं है। तो इस तरीके से आप भी इसको एयर टाइट करें। अगर आप इतना प्रबंध करेंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि एक एनिमल हो चाहे इंसान हो, सर्दी सभी को लगती है और सर्दी से बचाव तो करना ही पड़ेगा अगर इनको स्वस्थ रखना है। तब ये हमको ध्यान रखना है, तब भी हम जो है अच्छे से इसका बचाव कर पाएंगे और एनिमल हमारा बढ़िया ग्रोथ करेगा। देखिए, आराम से रिलैक्सफुल सो रहे हैं सर्दी में, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है। और भी चीज़ें बताऊंगा मैं, उन सब चीज़ों का भी आप ध्यान रखें, तो फार्म में कोई दिक्कत नहीं आएगी सर्दी के मौसम में। और सर्दी का मौसम भी इनके लिए बहुत बढ़िया है, बशर्ते हमको इनका सही रख रखाव आना चाहिए और अपना मैनेजमेंट हम ठीक रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरीके से इसको कवर करना ही है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये बल्कि बिल्कुल एयर टाइट करें। इसका जो गेट वगैरह है, गेटों को भी कवर कर दें और इस तरीके से करें। एनिमल को जो है सर्दी से बचाएं। तो
तो मैं समझता हूँ कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको हम पिगलेट्स की रख रखाव के बारे में बताना चाहेंगे। ये एक फ़ीमेल है जो आज रात ही ब्याई है और इसने 14 बच्चों को जन्म दिया है, जिन बच्चों को सर्दी लगने से बचाने के लिए क्रीपर रूम बनाया हुआ है। तो दोस्तों, आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझा होगा कि कैसे हम अपने जानवरों को बचा सकते हैं। और मैं समझता हूँ अगर आप इतना उपाय कर लेंगे तो आप किसी भी तरह की बीमारियों को आने से रोक सकते हैं सर्दी के मौसम में। हमारी यही कोशिश रहती है दोस्तों कि आप लोगों के फार्म अच्छे से चलें और आप लोगों के जानवर अच्छे से सर्वाइव करें। दोस्तों, आज के वीडियो में हमने आपको सर्दी से अपने फार्म पे एनिमल्स को बचाने का उपाय बताया, और अगर आप इतना उपाय कर लेंगे तो मैं समझता हूँ कि आपके फार्म पे बच्चों की मोर्टलिटी और बड़े एनिमल्स की जो बीमारियाँ हैं वो नहीं आएंगी। खांसी, जुकाम, बुखार ये कुछ नहीं आएगा और आप लोग विदाउट मेडिसिन ही ये सर्दी निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आपने लापरवाही की तो इसमें आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ और आशा करता हूँ कि आप लोग अपने जानवरों को अच्छे से केयर करेंगे और किसी भी अनहोनी से बचेंगे। आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकॉन दबाएं। नमस्कार।